राजस्व विभाग के अधिकारियों को इसी बीच प्रेमचंद यादव के खिलाफ एक ऐसा सबूत मिला है जिसे देखकर अधिकारी भी हैरान रह गए और सीधा उसे लखनऊ योगी आदित्यनाथ के पास भेज दिया है। देवरिया कांड में क्या हुआ है ये तो आपको भी पता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर प्रेमचंद यादव सुबह के करीब 5 बजे ही अचानक से सत्य प्रकाश दुबे के घर क्यों पहुंचे थे? इस रिपोर्ट में आगे हम आपको जो बताने जा रहे हैं उसके बाद आपको देवरिया कांड के सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। देवरिया में जिस दिन 6 लोगों की जिंदगी खत्म हुई, सुबह के 5 बजे प्रेमचंद यादव सत्य प्रकाश दुबे के घर पहुंचे थे। प्रेमचंद यादव ने कहा था, पंडित जी सुलह कर लीजिए, आपको मैं पैसे दे दूंगा। इसके कुछ मिनट बाद ही उनके ऊपर हमला हुआ और उनकी जिंदगी खत्म हो गई।